वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम खेलने वाले हैं कार डीलरशिप टाइकून। वो क्लब रॉब्लॉक्स खेल खेल के पक गया था, इसीलिए मैं आज कार डीलरशिप टाइकून खेलूंगा। टेंशन मत लो, क्लब रॉब्लॉक्स का सीरीज स्टॉप नहीं हुआ है, वो आएगा और कितने जगह ना जॉब करना है हमें। और मैं एक एपिसोड में घर भी लेने वाला हूँ ना। मैं तो अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया हूँ, कुछ नहीं किया हूँ। लाऊंगा। तो मैं अभी 2 नए कार खरीदा हूँ कार डीलरशिप टाइकून में। रुकिए, वो दिखाता हूँ आप सबको। ऊपर फ्लोर में ही होगा लग रहा है, मुझे ही याद नहीं है मैं कहाँ रखा हूँ। आप सोच रहे होंगे मेरा पहला वीडियो में उरुस था, हुराकिन था। अभी 2 नए कार्स लिया ना, इसीलिए वो दोनों को निकाल दिया। ये है मेरा एक नया कार, बुगाटी वेरॉन। गेम में क्या नाम है? बुगाटी साइरन। वाह मस्त। इसी बात में वीडियो को लाइक कर दो। यह है हनेसी पॉइजन F5 10 मिलियन का। गाइस आप बिलीव नहीं करोगे, ये गेम का लास्ट कार है, मतलब कार डीलरशिप कॉइंस में, और रोबक्स का भी है इसके बाद का। आप वैसे देखोगे तो सेकंड लास्ट कार है। और क्या आपको यकीन नहीं हो रहा है तो मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए, हनेसी पॉइजन F5, यहाँ टिक मार्क भी है तो मैं लिया हूँ। ये सबसे लास्ट कार है, 800 रोबक। ये लेने का मन हो रहा है। तो चलिए गाइस, हम ये दोनों कार को चला कर देखते हैं। पहले हम वो बुगाटी क्या नाम था, साइरन। मैं बुगाटी वेरा नहीं बुलाऊंगा रियल नेम में। चलिए गाइस निकलते हैं। गाइस आप लोग एक चीज मार्क किए होंगे, पीछे हमारा जब कार स्लो होता है, ये जो एक निकला है, वो विंग जैसा जो एक निकला है, वो निकलता नहीं है। देखिए यार, अभी मैं स्लो कर रहा हूँ कार, वो बंद हो जाएगा। फिर बंद होगा लग रहा है। देखिए बंद हो गया। फिर से मैं अभी स्पीड बढ़ाऊंगा तो निकल जाएगा। 78 स्पीड क्रॉस करने के बाद निकल जाता है वो। और आगे से तो मस्त दिख रहा है। और गाइस मेरा क्लब रॉब्लॉक्स का एपिसोड 4 जल्दी ही आ जाएगा, टेंशन मत लीजिए। और हम तो घर भी लेने वाले हैं। ओ 1-2 राउंड हो गया, मज़ा आया मुझे ये कार चलाते हुए। वो 10 मिलियन वाला कैसे लगेगा पता नहीं, ये तो मस्त है भाई। मुझे तो 10 मिलियन कैसा लगेगा ना। और 2000 कमा कर 10 मिलियन पकड़ लेते हैं। हो गया 4 लाख। कुछ कार लेते हैं 4 लाख में। मुझे कार लेने का मन हो रहा है। 4 लाख का क्या कार है? अच्छा ये ले लेते हैं। वो नहीं चलाएंगे आप, 4 लाख का कौन चलाएगा।
4 मिलियन से भी ऊपर का कार पकड़ा हूँ, 4 लाख का भी कौन चलाएगा। अभी हम चलाएंगे सबसे लास्ट कार। 1 2 3 गो। क्या मजा आ रहा है, मस्त लग रहा है। पर तो भी वो कार अच्छा लग रहा था। दोनों ही कंफ्यूज हो गया हूँ कौन सा अच्छा लग रहा है। आप लोग कमेंट करके बताइए कौन सा अच्छा लगा आपको। ये तो आप लोग ने आगे से देखा नहीं है, देखो कितना मस्त दिख रहा है। अभी हम दोनों कार में 1 टाइम रेस करेंगे। चलिए पहले ये कार में करेंगे। आइस रेस को चलते हैं। आइस रेस में कौन है भी नहीं। एटलीस्ट 3 प्लेयर्स होने के बाद ही मजा आता है। 2 में, 1 में, एक में तो हो ही नहीं पाएगा, 2 में बोर लगता है। हाँ, ए वाह, हम आराम से जीतेंगे गाइस। देखिए ये है फर्स्ट वाले, हमें लास्ट वाले। ओ अच्छा वाले मैच में आ गया। एनीबॉडी हेट्स मी, वो पूछ रहा है कि बता रहा है। 1 लैप है। छी मैं और एक रेस करूंगा ये कार में, ये बहुत अच्छा लग रहा है। वो मुझे आउट कर देगा लग रहा है, वो वाला कार आउट कर देगा ना। गया मैं, इंसल्ट हो जाएगा। लास्ट कार वर्सेस फर्स्ट कार में फर्स्ट कार जीत गया। ब्रेकिंग न्यूज। खत्म। 7,500। छी बहुत गंदा। वो लोग का ये 1 लैप है ना, इसीलिए बहुत जल्दी खत्म हुआ। हम अभी प्लानिंग में हैं और कार नहीं खरीदेंगे, घर लेंगे 10 मिलियन का। बट वो ऐसे प्रीव्यू नहीं कर पाएंगे जैसे क्लब रॉक्स में करते थे। आओ रे भैया, जल्दी आओ भैया। मैं स्पाइक्स लगाना ही भूल गया। लगा दिया। अभी मेरा कार पूरा भागेगा, चीता से भी तेज भागेगा मेरा कार। अभी तो लग रहा है पेट्रोल खत्म हो गया, आ नहीं रहे। आओ यार, गाइस वेट कर रहे हैं, जल्दी आओ। ओ ओ ओ ओ ओ वो लोग भी खिलाड़ी हैं, अनाड़ी नहीं है। सुपर कार पकड़ लिया। ये कौन सा कार है भाई, मैं देखा ही नहीं। रुकिए चेक करते हैं। 2 घंटा लगेगा रहने का। बट लैक्स का नहीं है, मिलियंस का नहीं है, लैक्स का ही है। 3 जन है क्या, 2 जन है यहाँ। वाह क्या है ये। X5 में 2 जन वोट किए, X1 में 1 जन वोट किए, मतलब 3 जन है। वो इनविजिबल हो गया लग रहा है। ओ ब्लैक कलर था, अच्छा दिख नहीं रहा था। और लैम्बोर्गिनी जियोन है लग रहा है। ओ अच्छा है, 5 लाख का है, बोर लग रहा था 1 लाख का। जियोन है शायद, क्योंकि केएसपीएसओ के पास भी, केएसपीएसओ में वो जो सुवीर करके है ना, उसके पास भी जियोन ही है, तो इसीलिए।
उन लोग कर फर्स्ट लैप, हाँ फर्स्ट लैप में वहाँ बैठे हैं। ओके के ओके, मेरा सेकंड लैप शुरू। भागो भाई भागो, जल्दी भागो, जल्दी भागो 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 भागो। गाइस आपको थोड़ा डिसम वॉर गेम्स खेलना है तो इस वीडियो में कमेंट कीजिए। खेलना नहीं देखना है तो इस वीडियो में कमेंट कीजिए। खेलने के लिए कौन मना कर सकता है, देखना है तो कमेंट करना जरूर। ओ हम बातें करते करते थर्ड लैप में आ चुके हैं गाइस। वो जियोन का बंदा तब से घूम रहा है वहां पर, ठोकर खा रहा है। वो जियोन ही है लग रहा है, जियोन। वो ब्लैक रखा है जो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। वो सुवीर ब्लू रखा है, हाँ केस का बंदा वो सुवीर ब्लू रखा है। मुझे तो वो वाला ग्रे में अच्छा लगता है, बट है ही नहीं, क्या करूँ। उससे अच्छा कार तो है ना, क्या जाता है, वो नहीं है तो। फोर्थ लैप और गाइस, और गाइस मुझे ये मैच जीतना है। ओह वाओ, मजा ही आ गया। अभी फोर्थ लैप भी खत्म होने वाला है। फिफ्थ लैप लास्ट लैप है, उसके बाद हम तो जीत जाएंगे। हम ही फर्स्ट होंगे, देख लेना, क्योंकि हम तो अभी फर्स्ट पोजीशन में खेल रहे हैं। वो लोग का अभी फोर्थ लैप चल रहा है, मेरा फिफ्थ लैप चल रहा है। मतलब सोचो बात को, वो लोग कहाँ है, मैं कहाँ हूँ। अभी मैं 1 मिनट चाय पानी नाश्ता करके ना अभी मैं ही जीत जाता, बट खत्म तो हो गया। अभी आराम से करेंगे। 37,500। अभी नेक्स्ट रेस में बुगाटी बुगाटी वेरान। मुझे इसमें स्पाइक्स खरीदे नहीं है, लगा दिया। मुझे वो स्पाइक्स दिख ही नहीं रहा है। हाँ अभी दिखा। और एक प्लेयर, रेस इन प्रोसेस। मेरा खत्म हो गया, हम और एक कार निकाल कर स्पाइक्स भी लगा दिया और एक जन रेस में बैठा है अब तक। ठीक है, जल्दी आ भाई, निकलना है हमें। वो अभी वो जो ब्लैक कलर का गाड़ी कुछ सायरन था, हाँ जियोन, उसका खत्म हो गया लग रहा है। उसे पता नहीं उसका खत्म हो गया, वो फिर से और एक लैप चक्कर काटने गया। नहीं खत्म नहीं हुआ। जसदीप गाइस, आपको मेरा नेम दिख नहीं रहा है तो आँख फाड़ के और मत देखिए, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप सोच रहे होंगे मैं तो हर वीडियो में यही बोलता हूँ, दे दूंगा, देता ही नहीं है, बट इस वीडियो में दे दूंगा, टेंशन ना लो। X5, अरे चार जन में हम फर्स्ट हो गए ना। लॉटरी 45,000। मैं तो 7 जन में जीता था, मतलब इमेजिन करो। वो हमारा मकलैरिन स्पीडर में मकलोरा स्पीडर 7 जन में जीता। 67,500 लॉटरी लग गया था तो गाइस। और 2 सेकंड और मैच शुरू हो गया। मैं थर्ड हूँ, ठीक है।
ये वो है, वो जो 1.1 मिलियन का, वो जो ब्लू कलर का था, नाम पता नहीं, भूल गया। मुझे रेट याद रहता है बट नाम याद क्यों नहीं रहता। ऐसे अटपटे नाम होते हैं जो याद ही नहीं रहता। बुगाटी, लैम्बोर्गिनी, वो सब, मतलब रोल्स रॉयस, वो सब याद रहता है। उसका क्या ना एक नाम था, कौन से कुछ था लग रहा है। नहीं, बाद में रेस खत्म होने के बाद चेक कर लेंगे। वो ब्लैक कलर का बंदा घूम रहा है, वो जियोन नहीं है गाइस, सॉरी, गलती से जियोन बोल दिया। अभी सुबह हुई तो पता चला कि वो जियोन ही नहीं है। खाली में जियोन जियोन बोलकर तारीफ कर रहे थे उसका। ओके, हाँ, थर्ड लैप शुरू हो गया मेरा। मस्त लग रहा है यार। उसमें थोड़ा टक्कर लग रहा था, इसमें कुछ लग ही नहीं रहा है इतना, थोड़ा थोड़ा ही लग रहा है। हाँ, एक लगा अभी। हमें रेस जीतना है तो फिर से 37,000। वो उल्टा जा रहा है लग रहा है, वो 1.1 का। मैं उस तरफ जा रहा था, वो मेरे पीछे आ रहा था। अरे यार, वो क्या बंदा है पीछे जा रहा है, वो किधर घूम रहा है। वो लग रहा है वो पैदा उल्टा हुआ है, तो वो सब उल्टा उल्टा जा रहा है। तो वो खाना पैर में खाता हुआ लग रहा है, और नहाता भी पैर में ही होगा। और वो फुटबॉल हाथ में खेलता होगा, बास्केटबॉल पैर में खेलता होगा। हाथ में भी कौन वो जो बॉल को घुमाते हैं हाथ में, वो होता है, बट वो सब बॉल में ही करता होगा, मतलब सब हाथ में ही करता होगा फुटबॉल में। बास्केटबॉल कौन पैर में खेलता है, तो वो उल्टा ही होगा ना। हाँ, बट ये समझ नहीं आ रहा है वो उल्टा क्यों जा रहा है। वो सीधा पैदा सब ठीक हुआ है। तो इसी के साथ ही ये बात ख़त्म करते हैं, और वो वाला देख लेते हैं, वो 1.1 का क्या है। फ्रेड जीटी, मैं वो कंफर्म हूँ वो 1.1 का ही है। आप ओम राज को जानते हैं ना गाइस, जानते हैं तो उसके पास भी कार डीलरशिप टाइकून में 1.1 का ही है। तो गाइस, इसी के साथ ही आज का हमारा वीडियो ख़त्म होता है। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय बाय गाइस।